आफत का अलर्ट अलग अलग जगहों पर देखने को मिल रहा है। ये देखिए पटना का अस्पताल, यहाँ पे स्थिति कितनी बदतर है। ये बीमार बच्चे और ऊपर से अस्पतालों में पानी घुस चुका है। यहाँ लबालब पानी फ्लोर पर भरा पड़ा है और इसी में अब साफ तौर पर आप समझ सकते हैं कि ये कितनी बुरी स्थिति है और इस ऐसे में इन्फेक्शन का और ज़्यादा खतरा बढ़ जाता है। तो जो रोगी यहाँ पर आ रहे हैं उनके लिए और भी स्थिति खराब होने वाली नौबत है। बारिश से पूरा पटना शहर जो है वो लबालब भरा पड़ा है। तीमारदार परेशान हैं, आम आदमी, आम और खास कोई फर्क नहीं, क्योंकि हर कोई परेशान है। सड़कों पर लबालब पानी, बोट का सहारा लेना पड़ रहा है। रोजमर्रा के सामान की भी दिक्कत किल्लत हो चली है।